शादी हुई थी। गौरी की माँ ने अपनी बेटी को दहेज में एक गाय दी थी। कालू कालू, मेरी गाय तो देखो, बेचारी धूप पे ठहरी है। इसकी रस्सी खोलो और इसे छांव में बांध दो। गौरी, मैं तंग आ गया हूँ तुम्हारी इस गाय से। तुम्हारी गाय का क्या फायदा? तुम्हारी माँ ने दहेज में फजूल से फजूल चीजें दी हैं। कालू, मैं तुझे हमेशा से कहती हूँ, मेरी गाय देखना एक दिन बहुत ज्यादा फायदा देगी, और तुम हो कि मेरी बात सुनते ही नहीं। गौरी, पहले तुम्हारी गाय चारा खाती है, उसके बाद ही कुछ ना कुछ देती है। अबे निकम्मे निकट्टू, कालू तू जाता है या फिर तुझे भी घर से निकालूं? फिर कालू घर से बाहर जाता है। वो गाय को एक पेड़ की ठंडी छांव में बांध देता है। गौरी कभी नदी पर पानी पीने जाती है, जहाँ पर रानू चिड़िया पहले से बैठी हुई थी। गौरी बहन, आपके यहाँ तो गाय है, पता है, गाय से तो हम अपनी गुर्बत बहुत अच्छे से मिटा सकते हैं। चिड़िया, मेरा पति तो सारा दिन मेरी गाय को कोसता रहता है, तुम ही बताओ भले मैं उसे कैसे समझाऊं कि मेरी माँ ने मुझे दहेज में कोई भी चीज फजूल में नहीं दी। गौरी बहन, आप गाय का दूध पक्षियों को बेच सकती हैं, या फिर ढाबा बनाकर आप चाय बनाकर बेच सकती हैं। चिड़िया, बात तो तुम्हारी सही है, इसका मतलब कालू और मेरे दिन बदलने ही वाले हैं। फिर गौरी कभी खुशी खुशी अपने घर वापस जाती है। कालू कौवा घोंसले में सोया हुआ था। कालू कालू पति जी, जरा उठ के मेरी बात तो सुन लो। गौरी, थोड़ी देर आराम करने दिया करो। अरे मेरे कानों में आवाज हर समय गूंजती है, कालू कालू कालू। क्या कालू? कालू, मुझे रानू चिड़िया ने एक अच्छी उपाय दी है, उठो, हमारे दिन बदलने वाले हैं। फिर कालू उठ बैठता है। कालू, जब मेरी माँ ने मुझे दहेज में गाय दी है, हम इससे अपना अच्छा कारोबार शुरू कर सकते हैं। हम पक्षियों को दूध बेच सकते हैं, और तो और हम चाय का ढाबा भी बना सकते हैं। गौरी, बात तो तुम्हारी ठीक है, चाय का ढाबा बनाने से मेरी मोटरसाइकिल जल्दी आएगी, और मेरा सोने का हार, सोने के हार का ख्वाब मैंने बचपन से देखा था कालू। हाँ, और मेरे मामा जी का पक्का घर भी बन जाएगा। हम ये कारोबार कल से ही शुरू करते हैं। फिर अगले दिन कालू और गौरी चाय का ढाबा बना देते हैं, और साथ में दूध की दुकान खोल देते हैं। गौरी कभी एक बड़ा सा बर्तन लेकर अपनी गाय का दूध निकालने लगती है। कालू कौवा अपने ढाबे की कुर्सियाँ और मेज ठीक करने लगता है। कालू, दूध तो मैंने निकाल लिया, चलो अब जल्दी से तुम चाय बनाने का काम शुरू करो, तब तक मैं पक्षियों को बताती हूँ कि मैंने चाय का ढाबा खोला है। फिर गौरी कभी जंगल के ऊपर ही ऊपर उड़ती है, और साथ में कहती है, चाय चाय चाय, कड़क पत्ती वाली चाय, चाय पिए मजे करें, चाय चाय। गौरी बनाए चाय सबसे खास कड़क पत्ती वाली चाय। चाय का नाम सुनते ही थोड़ी ही देर में पक्षियों का रश लग जाता है। शाम से पहले पहले कालू की चाय का पतीला खत्म हो जाता है। गौरी कभी गाय का और दूध निकालती है। कालू कालू, मेरी बात सुनो, अब वाली चाय में थोड़ा सा पानी डाल देना। देखो पक्षी कितनी खुशी से चाय पी रहे हैं शाम से पहले पहले। अगर ये दूध भी खत्म हो गया तो फिर बाकी का दिन कैसे गुजारेंगे? हाँ हाँ गौरी, मेरी तो थैली भर गई है पैसों से। अगर हम पानी डालेंगे तो ऐसी 2-3 थैलियाँ और बना लेंगे। फिर कालू चाय में थोड़ा सा पानी डाल देता है। चाय पतली और उसका स्वाद थोड़ा कम हो जाता है। गौरी, ये तुम चाय के साथ क्या कर रही हो? पहले वाली चाय तो बहुत मजे की थी, अब वाली चाय में जरा भी स्वाद नहीं है। हरियाली तोती, पहले वाली चाय जो तुमने पी थी वो तुमने पहली बार पी थी। अब तुम्हारी जुबान को ये वाला जायका पसंद आ गया है। पता है, जब हम कोई चीज बार बार पीते हैं उसका स्वाद भी कम हो जाता है। वैसे गौरी, तुम्हारी इस बात को मैं नहीं मानती। मुझे लगता है तुमने चाय में पानी डाला है। गंदी मोटी चोंच वाली तोती, तू यहाँ से जाती है या फिर तुझे चूतियाँ मार के भगाऊं? हरियाली तोती वहाँ से निराश होकर चली जाती है।
शाम हो जाती है, ढाबा बंद हो जाता है। गोरी और कालू अपने अपने घर चले जाते हैं। कालू उस छोटी बिल्ली चिड़िया ने तो हमें बड़ा अच्छा कारोबार बताया है। हाँ गोरी, आज के पैसों से मेरी मोटरसाइकिल तो पक्की है। ना कालू, पहले मैं जाकर चाचा छमछम से अपना सोने का हार लाऊंगी, फिर ही तुम्हें मोटरसाइकिल लेकर दूंगी। रात हो जाती है, दोनों पति पत्नी सो जाते हैं। फिर अगली सुबह गोरी और कालू का ढाबा फिर से सज जाता है। रानू चिड़िया सुबह ही सुबह चाय पीने गोरी के ढाबे पर जाती है। कालू, आज पानी थोड़ा ज्यादा डालना, कल में चाय बहुत गाढ़ी थी, अब ऐसी वाली चाय हम नहीं पिलाएंगे पक्षियों को। कालू और गोरी की लालच बढ़ जाती है। कालू और ज्यादा पानी डालता है, चाय बिल्कुल पतली सी बनती है। गोरी बहन, जरा एक कप चाय का ला दो, मेरे सर में बहुत दर्द है, मैंने एक पेन किलर की टैबलेट खानी है। फिर गोरी कवि चाय का एक कप रानू चिड़िया को दे देती है। छी गोरी, ये क्या किया? लगता है तुमने चाय में ज्यादा पानी डाल दिया है, हम ऐसी वाली चाय नहीं पीते। ऐसा कहकर रानू चिड़िया वहाँ से चली जाती है। फिर थोड़ी ही देर में माही चील आती है। माही चील भी वहाँ पर चाय पीने आई थी। कव्वो, मुझे एक कप कड़क पत्ती वाली चाय तो पिला दो। चील दी, मैं आपके लिए सबसे अच्छी स्पेशल चाय बनाती हूँ। कालू, चील दी के लिए हमें अच्छी चाय बनानी पड़ेगी, वरना ये मार मार के हमें बंदर बना देगी। पहले वाली चाय भी रानू चिड़िया ने नहीं पी। फिर गोरी कवि अलग बर्तन में माही चील के लिए अच्छी से अच्छी कड़क पत्ती वाली चाय बनाती है। माही चील को जैसे ही चाय का कप मिलता है, वो तो बहुत खुश हो जाती है। कव्वो, इतनी अच्छी चाय, ऐसी चाय पीने मैं तुम्हारे ढाबे पर जरूर आया करूंगी। चाची चील, पैसे, चाय के पैसे भी हैं, कहाँ जा रही हो बिना पैसों के? कव्वो, जंगल में और भी पक्षी हैं, तुम चाय के पैसे उनसे लेना, मैं चील हूँ, किसी को पैसे नहीं देती। रानू चिड़िया का बेटा गुलैल से खेल रहा था। खेलते खेलते गुलैल का एक पत्थर चाय की पतीली पर आता है, जिसमें गोरी और कालू ने पानी डालकर चाय बनाई थी। जैसे ही पत्थर पतीली को लगता है, वो पतीली गोरी कवि पर आती है। सारी की सारी चाय गोरी कवि के पंख पे गिर जाती है। कालू, मैं तो जल गई, मेरा पंख, पानी वाली चाय ने तो मेरा कबाड़ा कर दिया। हाय कालू, मुझे बहुत जलन हो रही है। चिड़िया का बच्चा कुकू, नहीं छोड़ूंगा, तुमने मेरी पत्नी को अपाहिज कर दिया, कभी नहीं उड़ सकेगी अब मेरी पत्नी। गोरी जरा उठो तो सही। कालू, मुझ पर पानी डालो, बर्फ वाला पानी, मेरा शरीर जल रहा है। फिर कालू अपनी पत्नी पर ठंडा पानी डालता है, जिससे उसके शरीर को काफी राहत मिलती है। गोरी, मैं चिड़िया के बच्चे को नहीं छोड़ूंगा। कालू, मुझे एहसास हो गया है, गलती तो सारी की सारी हमारी अपनी है। ये चाय नहीं, बल्कि वो पानी मुझ पे गिरा है, जो पानी हम रोज चाय में मिलाया करते थे। गोरी, हम चाय का ढाबा चलाएंगे, परंतु हम पानी नहीं डालेंगे। ऐसे गोरी को अपनी बुरी नियत की बुरी सजा मिलती है। जो वो पानी चाय में मिलाया करती थी, वो पानी इकट्ठा होते होते उसके पंख पे गिर जाता है, जिससे उसका पंख जल जाता है। सुंदरवन के जंगल में बहुत से पक्षी रहते थे। उनमें कौवे, कबूतर, तोता, मैना, बुलबुल, कोयल सभी पक्षी एक साथ रहते थे। उन सभी पक्षियों में कौवों की संख्या सबसे ज्यादा थी। सारे पक्षी मिलजुल कर रहते थे। एक दिन एक तोता जिसका नाम सोनू था, वहाँ घोंसले से जैसे ही बाहर निकला, उसके मुंह से चीख निकल पड़ी। ओहो, ये सब क्या हो गया? इन्हें किसने मारा है?
आसपास बहुत सारे कौओं और कबूतरों की लाशें पड़ी थी। सोनू तोता का अंतर्मन दुख से भर गया। उसके सामने उसके कई दोस्त छन्नू, बबलू, भूरा और कनू सब मरे पड़े थे। कल तक वह जिसके साथ खेलता था, आज वह सब दुनिया छोड़कर चले गए थे। चारों तरफ मौत का सन्नाटा फैला था। सोनू तोता ने पेड़ के दूसरे घोंसले पर नजर डाली तो उन्हें खाली देकर उसका दिल बैठ गया। सोनू तोता, सबके सब पक्षी कहाँ चले गए, कहाँ उड़ गए? आसपास कोई भी दिखाई नहीं दे रहा है। सोनू तोता ने दूर एक कबूतर काका को भागते हुए देखा। वो सबको सावधान करके वहाँ से हटाने का इशारा कर रहे थे। चलो सब लोग भागो यहाँ से, चलो चलो सारे पक्षी जंगल को खाली करके भागो यहाँ से, जितना जल्दी हो सके निकल चलो यहाँ से। यह एक बहुत बड़ी महामारी की बीमारी है जो अपने जंगल में आ गई है। अपनी जान बचानी है तो इस जंगल को छोड़कर दूर चलो, चलो चलो सब लोग भागो यहाँ से। कबूतर काका की बातें सुनकर सोनू तोता उनके साथ साथ ऊपर उड़ने लगा। उसने आज तक ऐसी परिस्थिति का सामना कभी नहीं किया था। जान बचाने के लिए वहाँ से हटने के सिवा दूसरा रास्ता नहीं था। कबूतर काका ऊपर ऊपर उड़ रहे थे और उनके साथ सोनू तोता भी उड़ रहा था। वह उस जंगल से बहुत दूर एक पहाड़ के पास पहुँच चुके थे, जहाँ पास में एक नदी बह रही थी। कबूतर काका ने चारों तरफ देखा और उस जगह को ज्यादा सुरक्षित मानकर वहीं अपने कदम रोक लिए। सोनू भी उड़ता हुआ नीचे उतर आया। काका, ये सही जगह लग रही है। हाँ, इसीलिए मैं यहाँ रुक गया हूँ। पास में नदी का भी पानी है और फलों के भी पेड़ हैं। काका, हमारे बहुत साथी हमेशा के लिए दुनिया छोड़कर चले गए। बड़ा दुख हो रहा है। ये कैसी बीमारी है? बेटा, ये बहुत बड़ी और भयानक बीमारी है। ये एक से दूसरे में फैलने में देरी नहीं करती है। इसे कोरोना महामारी कहते हैं। मेरे 2 साथी भी उसकी चपेट में आ गए। मुझे भी अपनी जन्मभूमि प्यारी थी, लेकिन जान बचाना भी जरूरी था। जान है तो जहान है। अरे सोनू तोता, तुम तो सवेरे उठे और कुछ खाया भी नहीं। मुझे भूख तो लगी है, लेकिन वह भयानक दृश्य देखकर मैं सब कुछ भूल गया हूँ। काका, आप बहुत थक गए होंगे, बैठिए ना। मैं सामने के पेड़ से पके हुए अमरूद तोड़कर गिराता हूँ, दोनों लोग मिलके खाएंगे। सोनू तोता उड़ गया और कुछ ही देर में देखते देखते उसकी चोंच की फुर्ती से कई अमरूद इकट्ठा हो गए। दोनों ने अमरूद खाए और वहीं बैठ गए। दोनों आपस में बातें कर रहे थे कि अचानक सोनू की नजर आने वाले एक चील के ऊपर पड़ गई। चील काका के पीठ के पीछे से ही आ रहा था, इसीलिए उन्हें वो दिखाई नहीं दिया। सोनू ने तुरंत काका को सतर्क किया। काका झट से पेड़ पर चढ़ गया। सोनू तोता भी उड़कर डाल पर बैठ गया। चील उन्हें देखता ही रहा। सोनू और काका ने देखा कि उसकी आंखों के सामने कबूतर पेड़ से नीचे गिर गया और उसकी गर्दन बैठने लगी थी। चील उसे ही देख रहा था, लेकिन उसके पास नहीं आ रहा था। वह धीरे धीरे पीछे हटने लगा और पीछे जाने लगा। अरे काका, यह चील तो एक कबूतर से डर गया, पीछे ही हटा जा रहा है। काका, अरे नहीं नहीं, वो कबूतर नहीं, उसकी बीमारी से डर रहा है। महामारी यहाँ तक भी आ गई है, इसी वजह से कबूतर की जान पर आ गई है। अब हमारा यहाँ रहना खतरे से खाली नहीं है। खजूर से गिरे तो बबूल में अटके। अब चलो चलो यहाँ से, अब भाग चलने में ही भलाई है। कबूतर और तोता वहाँ से आगे की ओर रवाना हो गए। वो दोनों नदी के किनारे बहुत दूर तक चले गए। वहाँ उन्होंने बहुत सारे बगलों की टोली देखी। उन्हें देखकर उसके मन में आशा जाग गई। उन्हें लगा कि वह स्थान सचमुच रहने लायक है। यदि खतरा होता तो बगले भी यहाँ न रहते। वह दोनों वहाँ पर रहने लगे और किसी भी आशंका से निश्चिंत हो गए। कुछ बगलों ने सोनू तोता से दोस्ती भी की। बगुले भयवश काका कबूतर के पास नहीं जाते थे। सोनू भैया, काका से हमें बहुत डर लगता है। एक बार एक कबूतर ने मेरी गर्दन पकड़ ली थी, बड़ी मुश्किल से जान बचा पाई। फिर मेरी जान नहीं बचती। अरे मेरी जान उस वक्त नहीं बच पाई। फिर मेरे एक बगुले दोस्त ने कबूतर को एक फल दिया और कबूतर ने तब जाकर मेरी गर्दन को छोड़ा।
अरे हमारे काका ऐसे नहीं है, वह किसी पक्षी को नहीं सताते बल्कि सबकी मदद करते हैं। बड़े नेक स्वभाव के हैं, इसीलिए तो मेरी उनसे बहुत पटती है। सोनू की बगुले के साथ बातचीत चल रही थी। इतनी ही दूर कबूतर काका जमीन पर गिर पड़ा। वह परेशान दिखाई देने लगा। उनकी तबीयत भी खराब हो गई थी। सोनू उड़कर उनके पास पहुंचने ही वाला था कि उन्होंने इशारे से उसे रोक दिया। सोनू, यहाँ से चले जाओ, मेरे पास वक्त नहीं है। मैं महामारी का शिकार हो चुका हूँ। मैं नहीं चाहता कि तुम्हें भी ये बीमारी लगे। तुम अपनी जान बचाकर यहाँ से भाग जाओ। नहीं नहीं, मैं आपको छोड़कर कैसे चला जाऊं? देखो तोता, यहाँ दिल से नहीं दिमाग से सोचना होता है। मैं जानता हूँ तुम मुझे बहुत प्यार करते हो, लेकिन जानबूझकर अपनी जान जोखिम में डालना मूर्खता ही होगी। यहाँ से जल्दी निकल जाओ बेटे। सोनू की आंखों में आंसू भर आए। वह बगुले के पास पहुँचा। मेरे काका को बचा लो। क्या कोई इसका इलाज है जो मेरे काका की जान बचा सकता है? इस दुनिया में उनके सिवा कोई भी नहीं है। मेरा बगुला, मेरे साथ जल्दी चलो, अब समय बहुत कम है। बगुला सोनू को लेकर उड़ चला। उड़ते उड़ते वे दोनों एक पहाड़ के पास पहुंच गए। बगुला भाई, यहाँ तो महामारी फैली हुई है। मैं जानता हूँ, लेकिन दवा भी यही है, चलो मेरे साथ। पहाड़ पर एक जड़ी बूटी देखकर बगुला रुक गया। उसने उसे तोड़ना चाहा तो एक सांप बीच में आ गया। सोनू ने उड़कर सांप को चोट मारी। सांप पीछे मुड़ गया। सोनू ऊपर उड़ गया। उसने फिर से सांप को अपनी तरफ मोड़ने के लिए चोट मार दी। इधर सोनू ने बड़ी चालाकी से सांप को अपनी तरफ व्यस्त कर दिया और उधर बगुले ने जड़ी बूटी को अपने कब्जे में ले लिया। जैसे ही जड़ी बूटी बगुले और सोनू के हाथ में लगी, वे दोनों उड़कर अपने क्षेत्र में पहुंच गए। उन्होंने देखा कि काका अचेत पड़ा हुआ है। काका, मैं दवाई लेकर आ गया। अब आपका अच्छे से इलाज हो जाएगा। आंखें खोलिए ना, दवा खिलाता हूँ मैं आपको। काका के मुंह से कोई आवाज नहीं आ रही थी। देखो सोनू, तुमने आने में देर कर दी। अब इन्हें कोई नहीं बचा सका। नहीं नहीं, ऐसा मत कहो। मेरे काका को कुछ नहीं होगा। अभी मैं दवा इनके मुंह में डाल रहा हूँ। सोनू ने दवा काका के मुंह में डाल दी और पास में बैठ गया। तोते भाई, इस दवा का सेवन आप भी कर लो। कोई खतरा नहीं होना चाहिए। हम सभी रोज इसका सेवन करते हैं, इसीलिए तो मजे में घूमते हैं। सोनू ने भी दवा खा ली और काका के चेहरे की तरफ आशा भरी नजरों से देखता रहा। काका को होश नहीं आ रहा था और सोनू का दिल बैठा जा रहा था। उसकी आंखों से लगातार आंसू गिर रहे थे। हे भगवान, मेरे काका को बचा लो। आपका मुझ पर बहुत बड़ा उपकार होगा। मेरे काका ने कभी किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा। मुझे उनकी जिंदगी मेरी जिंदगी से भी ज्यादा प्यारी है। आज उन्हीं की वजह से मैं जिंदा हूँ। सोनू ने अचानक देखा तो खुशी से उछल पड़ा कि काका ने आंखें खोल दी हैं और सबसे पहले उन्होंने सोनू तोता को देखा। अरे सोनू, तू यहाँ क्यों बैठा है? काका, अब मैं हमेशा आपके ही पास बैठूंगा। अब ना कुछ मुझे होगा और ना कुछ आपको होगा। आपने भी दवा खाई है और मैंने भी। इन सभी ने दवा खाई है, इसीलिए तो इस कोरोना महामारी की बीमारी से हम सब ने अपनी जान बचाई है। काका को सारी बात की जानकारी मिली और उनकी चेहरे पर खुशी छा गई और उन्होंने सोनू को बड़े प्यार से अपने गले लगा लिया। जंगल में सर्दियाँ बढ़ रही थीं। रानो चिड़िया अपने घर को गर्म रखने के लिए अपनी बेटी के साथ जंगल से लकड़ियाँ काट रही थी। मम्मा, जब आप छोटी थीं, तब क्या आप भी ऐसे ही लकड़ियाँ अपनी मम्मा के साथ लेकर जंगल से आया करती थी? हाँ बेटा, मैंने भी ये काम अपनी मम्मा से ही सीखा है और आपको भी ये सारा काम मुझसे ही सीखना होगा। एक कालू के बच्चे, उठो और जंगल से जाकर लकड़ियाँ लेकर आओ। ऐसा ना हो कि जंगल में सारी सूखी लकड़ियाँ ही खत्म हो जाएं। काम काम काम, जब देखो मुझसे तुम सारे दिन काम ही करवाती रहती हो। मुझे तो कभी आराम करने ही नहीं देती हो। अगर हमें लकड़ियाँ ना मिली तो हम ठंड में ऐसे ही दोनों मरते रहेंगे। वो चिड़िया अपनी बेटी के साथ जाकर रोज जंगल से सूखी लकड़ियाँ लेकर आती है। फिर कालू कौआ अपने घर से निकलता है। वो उड़ता हुआ जाता है। तभी उसकी नजर रानो चिड़िया के घर पर पड़ती है और वो चिड़िया के पास जाता है। चिड़िया बहन, मुझे कल रात से ही तेज बुखार है। मुझे तुम अपनी ये लकड़ियाँ दे दो। ये सब आपके काम न करने के बहाने हैं। हाँ, चलो भागो, चलो यहाँ से, आलसी कौवे कहीं के।
दो लकड़ियाँ क्या मांग ली? कैसे चू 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 करने लगी है चिड़िया। मैं भी देखा हूँ कि तुम सर्दियों में इन लकड़ियों से आग कैसे जला पाओगी। हाँ। फिर चिड़िया वो अपनी सूखी लकड़ियाँ लेकर वहाँ से चली जाती है और कालू कौआ भी वहाँ पड़ी सारी सूखी लकड़ियों को इकट्ठा करने लगता है। शाम भी हो जाती है। चलो गुड़िया, हम नदी पर चलते हैं पानी पीने के लिए, फिर आकर हम दोनों आग जलाएंगे। फिर चिड़िया अपनी बेटी के साथ नदी पर पानी पीने चली जाती है। कालू कौआ ये सब बैठा बैठा देख रहा था। फिर चिड़िया के जाने के बाद कालू कौआ चिड़िया के घर जाता है और उनकी लकड़ियों पर पानी गिरा देता है। अब मैं देखा हूँ कि वो चिड़िया इन गीली लकड़ियों से कैसे आग जला पाएगी। फिर कालू कौआ वहाँ से अपने घर चला जाता है और अपने घर जाकर आग जलाकर बैठ जाता है। गौरी, मैंने उस चिड़िया की सारी लकड़ियाँ गीली कर दी। अब देखें कैसे वो आग जला पाएगी। कालू, कितना मजा आएगा जब चिड़िया रोती हुई हमारे घर आएगी। बेटा, मैं कब से लकड़ियाँ जलाने की कोशिश कर रही हूँ, पर ये लकड़ियाँ तो जल ही नहीं रही हैं। मम्मा, ये लकड़ियाँ तो सूखी थी, फिर ये लकड़ियाँ क्यों नहीं जल रही हैं? मुझे लगता है इन लकड़ियों को जलाने के लिए कुछ थोड़ी बहुत सूखी लकड़ियों की जरूरत पड़ेगी। मैं अभी जाकर अपनी पड़ोसियों से मांग कर लाती हूँ सूखी लकड़ियाँ। फिर रानो चिड़िया कबूतर भैया के पास जाती है। कबूतर भैया, मुझे आप थोड़ी सी कोई सूखी लकड़ियाँ दे दो। मेरी ये लकड़ियाँ बड़ी और गीली हैं, जो जल नहीं रही हैं। मुझे कुछ सूखी लकड़ियाँ जलाने के लिए चाहिए थी। माफ करना चिड़िया बहन, मेरे पास तो लकड़ियाँ नहीं है, क्योंकि मेरे पास तो हीटर है। फिर रानो चिड़िया कालू भैया के घर जाती है। कालू भैया, क्या आपके पास कुछ सूखी लकड़ियाँ हैं? चल भाग चिड़िया यहाँ से, बड़ी आई सूखी लकड़ियाँ मांगने के लिए यहाँ पे। फिर उदास होकर चिड़िया अपने घर जाने लगती है। तभी रास्ते में उसे एक परी मिलती है। अरे छोटी चिड़िया, रुको रुको, ये सब तुम्हारे साथ उस कालू दुष्ट कौवे ने किया है। उसने ही तुम्हारी लकड़ियाँ गीली की हैं। जादुई परी, वो कालू कौवा हमेशा ही मेरे साथ गलत करता है। तुम चिंता ना करो चिड़िया, जो जैसा करता है उसे वैसा ही भुगतना पड़ता है। ये लो तुम, ये जादुई हीटर है, इससे तुम्हारा पूरा घर गर्म रहेगा और तुम्हें लकड़ियों की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद जादुई परी। रानो चिड़िया का घर हीटर से अब बहुत ही गर्म था। वो सभी बहुत खुश थे। अगले दिन कौवा और कौवी उस चिड़िया पर दोनों हंस रहे थे। बताओ बताओ चिड़िया, आज की रात तुम्हारी कैसी रही? मजा आया ना हम कौवों से पंगा लेने का? और सुनो, तुम्हारी उन लकड़ियों पर पानी मैंने ही गिराया था। हाँ। अरे सुनो, हमारा घर तो बहुत ही अच्छा था और बहुत गर्म था, क्योंकि मेरी रात तो बहुत अच्छी कटी और बहुत गर्म भी रही हमारी रात, क्योंकि हमारे को नया हीटर जादुई परी ने दिया है। इससे हमारा पूरा घर गर्म रहा। अब तो मुझे लकड़ियाँ भी ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर कालू और गौरी एक दूसरे का मुँह देखते रह जाते हैं। कालू, अब तो इस चिड़िया को लकड़ियाँ भी ढूंढने की जरूरत नहीं है। मैं भी आज रात ही जादुई परी से मैं भी हीटर लूँगा। फिर कालू कौवा भी अपनी सूखी लकड़ियों पर पानी गिरा देता है और फिर जंगल में जाकर रोने लगता है। मेरी लकड़ियाँ तो गीली हो गई हैं। आज रात तो मैं ठंड से मर ही जाऊंगा। फिर वहाँ पे जादुई परी आ जाती है। कालू कौवे, मैंने सब सुन लिया है। क्या तुम एक अच्छे पक्षी हो? हाँ, मैं बहुत अच्छा पक्षी हूँ। मैं सभी पक्षियों की मदद करता हूँ। मैं कभी किसी पक्षी को परेशान भी नहीं करता हूँ। कालू कौवे, ये लो जादुई हीटर, ये तुम्हें तुम्हारे कर्मों का फल देगा। फिर कालू कौवा खुशी खुशी वो हीटर लेकर चला जाता है। गौरी गौरी, देखो देखो, मैं भी जादुई परी से हीटर ले आया। देखो देखो, मैं हीटर ले आया। मैंने ऐसा नाटक किया कि उस परी ने मुझ पर विश्वास कर लिया और उस परी ने फिर मुझे ये हीटर दे दिया।
अच्छा कालू, अब जल्दी से हीटर भी चालू करो, मुझे बहुत तेज ठंड लग रही है। फिर कालू उस हीटर को चालू करता है। अरे उसमें से तो ठंडी हवा आने लगती है। मैं जादुई हीटर हूँ, जो पक्षी बुरा रहता है मैं भी उसके साथ वैसा ही करता हूँ जैसा उसने सबके साथ किया। मुझे सब पता है कि तुम एक बुरे पक्षी हो और तुम सब पक्षियों को तंग किया करते हो। फिर कौवा और कौवी सारी रात ठंड में ही रहते हैं। जंगल में छोटे बच्चे किडनैप करने वाला कालू कौवा आया हुआ था, इसलिए उन दिनों सभी छोटे बड़े पक्षी बहुत डरे हुए थे। जब सारे बड़े पक्षी दाना लेने जंगल जाते तो कालू कौवा पीछे पीछे आ जाता। छोटे बच्चे, ओ बुलबुल के छोटे बच्चे, ये लो चॉकलेट, मैं तुम लोगों के लिए चॉकलेट लेके आया हूँ। आप नहीं, आप गंदे पक्षी हैं। आप बच्चे पकड़ने वाले हैं। आप बच्चे पकड़ने वाले हैं ना? ना ना ना, मैं तो अच्छा कौवा हूँ। जो बच्चे मुझे सुंदर लगते हैं मैं उन्हें ही चॉकलेट देता हूँ। लो, अरे लो ना, खा लो। फिर डरते हुए बुलबुल का बच्चा दुष्ट कौवे से चॉकलेट लेकर खा लेता है और जैसे ही वो चॉकलेट खाता है 1 मिनट के अंदर ही वो बेहोश हो जाता है। हो गया काम। इधर उधर देखकर कालू कौवा बुलबुल के बच्चे को घोंसले से उठाकर थैले में डाल लेता है और जल्दी से भाग जाता है। इधर शाम हो जाती है। बुलबुल जब अपने घोंसले में वापस आती है तो वो अपने छोटे बच्चे को घोंसले में न देकर रोने लग जाती है। मेरा बच्चा उस जालिम ने किडनैप कर लिया। कोई मेरी मदद करे, मेरा बच्चा। बुलबुल को रोता हुआ देखकर चिड़िया और तोती वहाँ आ जाती है। बुलबुल बहन, कहीं तुम्हारा बच्चा नानू के पास तो नहीं चला गया ना? चिड़िया बहन, उसे तो अभी उड़ना भी नहीं आता था। मेरे बच्चे को जरूर किसी ने किडनैप किया है। इधर कालू कौवा बच्चे किडनैप करके माहिर चील को बेच देता था और बदले में दाना लेकर मजे करता था। दूसरी सुबह सब परेशान थे, कोई भी पक्षी अभी तक भोजन लेने नहीं गया था। चिड़िया तोती और लूसी कबूतर से कहती है, लूसी और हरियाली, हम सब अपने अपने बच्चे एक ही घर में छोड़कर जाते हैं। ऐसे हम आराम से दाना ढूंढने जा सकते हैं। हाँ, बच्चों से कहेंगे कि अंदर से दरवाजे की कुंडी लगा लेना। चिड़िया, तुम्हारा घर सुरक्षित भी है और मजबूत भी है। और फिर हरियाली और लूसी कबूतर अपने अपने बच्चे लेकर कबूतरी के घर में रख देते हैं। मम्मा, अगर आज वो कौवा आया तो हम दरवाजा नहीं खोलेंगे। ऐसा ही करना। हाँ बच्चों, आपने किसी की भी बात नहीं माननी है और ना ही किसी की बात का जवाब देना है। अगर वह चॉकलेट देने को कहे तो भी दरवाजा नहीं खोलना। सुना है ना, वह कौवा चॉकलेट का लालच देकर बच्चों को किडनैप करता है। फिर सभी मम्मा पक्षी, चिड़िया, कबूतरी और तोती दाना लेने घर से निकलते हैं। इधर बरगद के पेड़ पे पीछे से छुपा हुआ कालू कौवा सब देख रहा था। वह कौवा अपना बच्चे डालने वाला थैला लेकर बाहर आ जाता है और फिर सीधा चिड़िया के घर की तरफ जाता है। टी टी, मेरी 5 गाड़ी है, अगर किसी को लेनी है तो ले लो। किकी दोस्त छोटे मिठू, ये लगता है वही कौवा होगा, मगर बच्चे किडनैप करने वाला। अंकल कौवा होता तो वो चॉकलेट का लालच देता है। इसके पास तो गाड़ी है। नहीं, हम दरवाजा नहीं खोलेंगे, जो भी हो। चॉकलेट भी है मेरे पास। इधर चॉकलेट का नाम सुनते ही सभी बच्चे डर जाते हैं। वे वही कौवा था। देखो, वो चॉकलेट का लालच दे रहा है। फिर वो सब घर के अंदर ही छुप जाते हैं। लगता है इन सभी ने मुझे पहचान लिया है। अब मुझे लगता है कोई और ही लालच देना होगा। कॉटन कैंडी ले लो, फ्री में कॉटन कैंडी ले लो, रंगी बिरंगी, गुलाबी, सफेद और लाल लाल कॉटन कैंडी। ये वो बच्चे किडनैप करने वाला कौवा नहीं है, क्योंकि इसके पास तो बहुत सारी कॉटन कैंडी है। चुप कर जाओ, ये वही कौवा है। मुझे कॉटन कैंडी नहीं खानी है। नहीं, मुझे खानी है, वो फ्री में दे रहा है।
ऐसा कहते हुए छोटा मिट्ठू जल्दी से दरवाजे की कुंडी खोल देता है। कौवा घर के अंदर घुस जाता है। कॉटन कैंडी मुझे सब पता है। बच्चे किस चीज से लालच में आते हैं? कुकू तो घड़ी के पीछे छुप जाता है और कौवा छोटे मिट्ठू और किक्की को पकड़कर थैले में डाल लेता है। और कोई जिसे कॉटन कैंडी लेनी हो बाहर आ जाओ। अरे आ जाओ बाहर, जो भी बच्चे तो है और कोई बच्चे नहीं है। कौवा अपना थैला पीछे लगाता है और जल्दी से वहाँ भाग जाता है। जब कौवा थोड़ी दूर जाता है तो कुकू घड़ी के पीछे से निकलकर भागता है। उसे पता था कि उसकी मम्मा हर रोज दाना लेने कहाँ जाती है। वो उधर ही जाता है। मम्मा वो कौवा ना, वो ले गया किक्की और छोटू मिट्ठू को बड़े थैले में डालकर ले गया। हरियाली लूसी जल्दी चलो, अभी इसी जंगल में ही होगा मेरा बच्चा। वो तीनों माएं आगे से रास्ते होते हुए कौवे को रोक लेती हैं। कौवे को भी पीछे पीछे आ जाना होता है। तीनों माएं आके कौवे को आगे से रोक लेती हैं और कुकू भी उनके पीछे पीछे आ जाता है। क्या हुआ? मैं तो कचरा उठाने वाला पक्षी हूँ। मम्मा ये वही कौवा है जिसने किक्की और मिट्ठू को किडनैप किया है। अपना थैला जल्दी दिखाओ अपना थैला, वरना हम सब तुम्हें बहुत मारेंगे। इधर सारी मम्मा मिलकर कौवे से थैला छीन लेती हैं और अपने बच्चे को थैले से बाहर निकाल लेती हैं। इसे पुलिस की हवाले करना होगा और फिर ही जंगल में शांति होगी। कुकू ने दिमाग से काम लेते हुए अपने दोस्तों की जान बचाई थी और छोटे मिट्ठू ने लालच में आकर उन्हें खतरे में डाल दिया था। चिड़िया इधर पुलिस को बुलाती है और पुलिस उस किडनैप कौवे को पेन में डालकर अपने साथ ले जाती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। टूनी नाम की एक चिड़िया अपने बच्चों के साथ एक जंगल में रहती थी। टूनी चिड़िया के लिए उसके बच्चे ही उनकी सारी दुनिया थी। वो अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए खूब मेहनत करती थी। टुनटुनी नाम की चिड़िया टूनी की खास दोस्त थी। एक दिन की बात है कि टूनी चिड़िया अपने बच्चों से कहती है, सुनहरी और गोलू, आजकल तुम दोनों की शरारतें बहुत बढ़ गई हैं। अगर तुम दोनों ने अपनी शरारतें कम नहीं की तो मैं तुम्हें तुम्हारे टीचर से शिकायत कर दूंगी। माँ प्लीज ऐसा ना करो, हम आगे बाद सच्ची में शरारत नहीं करेंगे। हाँ माँ, हम भी आगे बाद कोई शरारत नहीं करेंगे। ये हुई ना बात, चलो अब मैं काम पर चलती हूँ। पर माँ, बाहर तो बहुत बरसात हो रही है, आज आप काम पर नहीं जाएं तो क्या जरूरी है? हाँ जरूरी है बेटा, मैंने तुम्हारी पढ़ाई के लिए जो कर्ज लिया है उसे चुकाने के लिए मुझे काम करना होगा। माँ आप अपना ध्यान रखना। हाँ मेरे बच्चों, तुम दोनों भी अपना ध्यान रखना। और जैसे ही टूनी चिड़िया घर से बाहर निकलती है कि बरसात और भी ज्यादा तेज हो जाती है और उस बरसात के पानी में बहुत सारी चीजें सभी पक्षियों की बहती हुई जा रही थी। चिड़िया ये सब देखकर कहती है, हे भगवान, ये क्या हो गया? अचानक से इतनी तेज बरसात कैसे हो गई? मैं तो इतनी ऊंचाई पर सुरक्षित हूँ, पर ना जाने मेरे बच्चे कैसे होंगे। यूं टूनी चिड़िया अपने बच्चों को लेकर चिंता में थी। उधर दूसरी तरफ घर पर सुनहरी और गोलू डर कर कोने में बैठे रो रहे थे। गोलू भैया, मुझे सच्ची में बहुत डर लग रहा है। हम इस बरसात में कहीं बह ना जाएं। क्या ऐसे मत कहो दीदी, हमें ना किसी हाल में यहाँ से निकलना होगा। अरे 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 दीदी दीदी, देखो देखो, अपना तो घोंसला भी गिर रहा है। दीदी जल्दी चलो, हम ऊंची टहनी पर बैठे हैं। सुनहरी और गोलू अपने घोंसले से निकलकर पेड़ की ऊंची टहनी पर बैठकर बहुत डर रहे थे कि ठीक उसी समय टुनटुनी चिड़िया कहीं से उड़ती हुई आ रही थी। अरे ये क्या? ये तो टूनी के बच्चे हैं जो बरसात में भीग रहे हैं। अरे अरे अरे, चलो चलो जल्दी से इनकी मदद करनी होगी। टुनटुनी चिड़िया तुरंत उस पेड़ पर जाकर बैठी
अरे टुनटुनी मौसी, तुम, हमें लग रहा था कि हम इस बरसात में बह जाएंगे, पर आप हमारी मदद करने आ गई। तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है मेरे बच्चों। तुम दोनों मेरे कंधे पर बैठो, मैं तुम्हें दूसरी पहाड़ी पर लेकर चलती हूँ। फिर टुनटुनी चिड़िया ने उन दोनों को अपनी पीठ पर बिठाया और पहाड़ी पर ले गई, जहाँ टूनी चिड़िया भी बैठी हुई थी। टुनटुनी, मैं कब से अपने बच्चों के बारे में सोच रही थी और सोच कर बहुत चिंता कर रही थी, पर तुमने सही समय पर भगवान की तरह आकर मेरे बच्चों की जान बचाई। अरे मेरी टूनी बहन, दोस्तों में भला धन्यवाद किस लिए? दोस्ती में तो कोई धन्यवाद की जगह ही नहीं होती है। फिर वो दोनों ऐसी बातें कर ही रहे थे कि अचानक पेड़ की टहनी टूटकर टुनटुनी चिड़िया पर गिरी और बेचारी टुनटुनी चिड़िया वहीं पर मर गई। तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकती हो टुनटुनी, टुनटुनी आंखें खोलो ना। इधर टुनटुनी चिड़िया टूनी चिड़िया की आंखें खोलकर देखा तो टूनी चिड़िया ने खुद को बिस्तर पर पाया। तब उसकी समझ में आया कि उसने कोई बुरा सपना देखा है। अरे ये क्या कि तुम मैं सपना देख रही थी, और मैं तो सच समझकर कितना डर गई थी। मुझे जल्दी टुनटुनी चिड़िया को बताना होगा। सवेरा होते ही टूनी चिड़िया तुरंत टुनटुनी से मिलने उसके घर गई। टूनी, सुबह सुबह यहाँ कैसे आना हुआ? अरे बहन, दरअसल मैंने एक पूरा सपना देखा। तुमने मेरे बच्चों की जान बचाते हुए अपनी जान गंवा दी। अरे हंस क्यों रही हो? तुम अब नाटक देखना बंद करोगी तब ना, वरना तुम ऐसे ही नाटक देखोगी तो तुम्हें रोज ऐसे ही सपने आते रहेंगे। अच्छा चलो, अब जंगल चलकर लकड़ियाँ भी लाते हैं। हाँ ठीक है, चलते हैं। और सुनो कि मैं अपने बच्चों को भी अपने साथ लेकर चलती हूँ। हाँ क्यों नहीं, बच्चों को भी अपने साथ ले चले। फिर टुनटुनी और टूनी चिड़िया जंगल में लकड़ी तोड़ने के लिए एक ही साथ वहाँ से निकल जाते हैं। सभी शाम के समय घर वापस लौट ही रहे थे कि अचानक रास्ते में धुआंधार बरसात शुरू हो गई। अरे ये क्या, इस समय बरसात क्यों हो रही है? मुझे बहुत डर लग रहा है। टूनी, डरने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पास में ही हरी तोती रहती हैं। हम अपने बच्चों को वहाँ छोड़कर अपने घर जाएंगे और देखेंगे कि सब ठीक है या नहीं। टुनटुनी चिड़िया टूनी के बच्चों को हरी तोती के घर पर जाकर छोड़ देती है और अपने घर जाने के लिए बरसात में निकल देती है। कि वो घर जाने के बाद देखती है कि बरसात के पानी में कई पक्षी बह जा रहे थे। देखो देखो टुनटुनी, अपने दोस्त बह रहे हैं, चलो हमें उनकी मदद करनी चाहिए। हाँ बहन, बिल्कुल। फिर उन दोनों ने मिलकर कई पक्षियों को बहने से बचा लिया। तभी वहाँ पर हरी तोती का घोंसला भी टूटकर पानी में बहने लगा। टूनी, तुम्हारे बच्चे, टूनी देखो तुम्हारे बच्चे, जल्दी चलो। टूनी, तुम्हारे बच्चे पानी में बह रहे हैं। तुम चलो जल्दी से गोलू को बचाओ और मैं जाकर सुनहरी को बचाती हूँ। उन दोनों ने बच्चों को बहने से बचा लिया। टुनटुनी, अगर सच में आज नहीं आप होती तो ना जाने मेरे बच्चों के साथ क्या होता। अरे बहन, फिर कर दी ना वही वाली बात। कहा ना कि दोस्त दोस्तों के बीच ऐसी बातें अच्छी नहीं लगती। हम दोनों दोस्त पक्के दोस्त हैं और हमेशा ही पक्के रहेंगे। फिर वो दोनों ऐसे बातें कर ही रहे थे कि सच में पेड़ की टहनी टूटकर टुनटुनी चिड़िया के ऊपर गिर जाती है और सच में इस बार टुनटुनी चिड़िया मर जाती है। इस बार टूनी चिड़िया और उसके बच्चों को इस बात का बहुत दुख हुआ और बेचारी टूनी अकेली रह गई। टुनटुनी, तूने सच में बहुत अच्छी दोस्ती निभाई और मैं तेरे लिए कुछ नहीं कर पाई, लेकिन आज मैं खुद से ये वादा करती हूँ कि मैं अपने बच्चों को बिल्कुल तेरे जैसा पक्षी बनाऊंगी। यह कहकर टूनी चिड़िया अपने बच्चों को घर ले आई और उसके साथ अपना जीवन व्यतीत करने लगी।